तो हेलो दोस्तों। आरएसएसबी एलडीसी टाइपिंग टेस्ट रिजल्ट का इंतजार कर रहे हैं। साथियों के लिए बहुत बड़ी खुशखबरी सामने आ रही है। तो देखते हैं क्या खबर। तो एलडीसी टाइपिंग टेस्ट 21 से 25 जनवरी तक हुआ था, जिसका रिजल्ट का इंतजार खत्म हो गया है। एलडीसी एग्जाम में 4192 पोस्ट पर हुआ, जिसका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन डेट भी इसी माह में जारी हो जाएगी। तो देखते रिजल्ट क्या रहेगी। कट ऑफ तो आपको रेसबी की ऑफिशियल वेबसाइट पर जाना, उसके बाद ऊपर दिए गए कैंडिडेट कॉर्नर पर क्लिक करें, तो रिजल्ट का ऑप्शन आएगा, उस पर क्लिक करें। फिर नीचे की तरफ आएंगे तो यहाँ एग्जाम ईयर एंड एग्जाम नेम का ऑप्शन देख। फिर यहाँ एग्जाम ईयर में 2024, वह एग्जाम नेम में एलडीसी ग्रेड 2 सेलेक्ट करें। फिर आप देख सकते हैं कि रिजल्ट नॉट फाउंड लिखा है, यानी आपका रिजल्ट अभी जारी नहीं हुआ है। आपका रिजल्ट आज शाम तक जारी होने के पूरे चांस है। जैसे रिजल्ट जारी होगा, आप यहाँ एप्लीकेशन फॉर्म नंबर एंड रोल नंबर डालकर रिजल्ट देख सकते हैं।